एक पार्सल आया हुआ है, देखते हैं इसमें क्या है निकाल के। तो अनबॉक्स कर रहा हूँ मैं, देखो आपके सामने क्या निकल रहा है यहाँ पे। ओ भाई, ईयर स्पीकर। अच्छा हाँ, मैंने ऑर्डर किया था वो, वही वाला आ गया है इस। तो ये गूगल पिक्सल 6a का ईयर स्पीकर ऑर्डर किया था, जो कि कहीं भी नहीं मिल रहा था, किसी भी डीलर के पास, किसी के पास नहीं मिला। तो ऑनलाइन मुझे ऑर्डर करना पड़ेगा इंटरनेट से। तो यहाँ पे देख सकते हो पिक्सल 6a का, थोड़ा स्पेशल है। तो इसी फ़ोन में लगाना था। देखो ईयर स्पीकर का प्रॉब्लम है इसमें, ठीक है। तो ईयर स्पीकर ख़राब है, जो हमने ऑर्डर किया हम इसमें लगाएंगे ओपन करके। तो यहाँ पे प्रोसेस पूरा पता चलने वाला है आपको, कैसे कैसे लगाना है गूगल पिक्सल 6a का स्पीकर। तो इसका रिंग मैं निकाल लेता हूँ, और रिंग निकालने के बाद इसका मदरबोर्ड भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि ईयर स्पीकर जो है ऊपर के साइड में है इसका। तो यहाँ पर बैटरी डिस्कनेक्ट करके सारा स्क्रू वगैरह खोलने लगता हूँ, और मदरबोर्ड को अच्छे से जो है मैं यहाँ पे सेफली रिमूव कर लेता हूँ। ये मेरा मदरबोर्ड निकल गया है। ये है हमारा ईयर स्पीकर, इसको यहाँ से निकालना है। ऑलरेडी किसी ने यहाँ पे ट्राई किया हुआ है, देख सकते हो यूवी मास्क लगा हुआ है। तो ये ईयर स्पीकर जो है फॉल्टी ईयर स्पीकर है, ख़राब है। ये देखो यूवी लगा के कुछ ट्राई किया है रिपेयर करने का, ठीक है, लेकिन काम नहीं बना। तो हमने ऑर्डर किया नया, ये वाला देख सकते हो बिल्कुल न्यू ईयर स्पीकर है। इसमें हम फिट करता हूँ मैं, और चेक करना भी है इसमें। तो मदरबोर्ड सेफली जैसे लगाया था वैसे, जहाँ पे जो स्क्रू लगना चाहिए वो स्क्रू वहीं पे लगाना है, और जैसा पैक किया था वैसे ही इसको बढ़िया से पैक करना है, फिटिंग करना है, ताकि कोई भी स्क्रू छूट ना जाए। तो यहाँ पर सारा कुछ मैं फटाफट देखते हुए स्क्रू कर रहा हूँ। स्क्रू करने के बाद इसका ईयर स्पीकर है, पूरा पैक करने के बाद मैं चेक करूँगा चल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर सिम लगा लिया, डिस्प्ले लगा लेता हूँ, बैटरी लो है तो थोड़ा सा चार्ज लगा लेता हूँ। इस चार्जर से चार्ज नहीं हुआ, मुझे दूसरा चार्जर लगाना पड़ा। अभी फ़ोन ऑन हो रहा है, फिर से ऑफ़ हो गया, फिर से ऑन हो गया, फिर से ऑफ़ हो गया, फिर से पावर ऑफ, फिर से अभी हो गया कंप्लीट ऑन। तो यहाँ पर मैं कॉल कर लेता हूँ, और कॉल करने के बाद डायरेक्ट हम स्पीकर चेक करने वाले हैं, कॉल रिसीव करके। यहाँ पे देख सकते हो आप, ओके बढ़िया चल रहा है। तो इसको फटाफट हमें क्या करना, पैक करना है, डिस्प्ले पैक करना है, और बाकी चीज़ें जो भी फंक्शन है इसका प्रॉपर चेक करना पड़ेगा, क्योंकि ये फ्रंट ओपन है। तो बाद में अगर कोई प्रॉब्लम निकले तो फिर आपको डिस्प्ले निकालना पड़ता है, इसलिए सारा कुछ पहले ही चेक करके इसमें डिस्प्ले पैक करना है। तो यहाँ पर मैंने कैमरा से लेकर एवरीथिंग इसका चेक किया, उसके बाद ही इसमें मैं डिस्प्ले फिटिंग करने जा रहा हूँ अभी। तो यहाँ पर मैंने जो भी स्क्रू बचा हुआ था वो कंप्लीट यहाँ पे स्क्रू लगा दिया, और मैं जो रिंग है जिसमें डिस्प्ले बैठता है वो रिंग में यहाँ पे पहले पेस्ट करूँगा, उसके बाद उसके ऊपर से डिस्प्ले